और न्यू वीडियो में। इस वीडियो में ईटिंग चैलेंज में 2 नींबू रखा गया है। जो नींबू पहले खाएगा वो विनर होगा, जो बाद में खाएगा वो लूजर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। 3 2 1 तो फाइनली देख सकते हैं मैं जीत चुका हूँ। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही मजेदार वीडियो के लिए फॉलो करिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।